हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आपके लिए एक नया वीडियो में लाया हूँ। दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, आज मैंने ऑनलाइन एक एम्पलीफायर मंगवाया है। देखते हैं कैसा आया है। देखिए दोस्तों, ये बहुत अच्छी तरह पैकिंग किया हुआ है। देखिए दोस्तों, बहुत अच्छी तरह पैक किया हुआ है। देखिए दोस्तों, वीडियो में मज़ा आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। देखिए दोस्तों, ये एम्पलीफायर मैंने WW डॉगी साउंड कॉम से मंगवाया है और ये बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर प्रमोट करता है। दोस्तों, इस एम्पलीफायर की साउंड टेस्ट आपको देखनी हो तो मेरे दूसरे वीडियो पे देखिए। दोस्तों, साउंड किंग का ये एम्पलीफायर है 2500। देखिए दोस्तों, इसमें एक केबल आया है और ये मैनुअल भी आया है। दोस्तों देखिए ये साथ में, और देखिए किस तरह का एम्पलीफायर है। दोस्तों, ये केबल आया है दोस्तों इसमें, और देखिए दोस्तों, ये किस तरह का एम्पलीफायर है। देखिए बहुत ही अच्छा लुक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, हम इस एम्पलीफायर को ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसा है। दोस्तों, इस एम्पलीफायर की साउंड टेस्टिंग हम अगले वीडियो में करेंगे, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाजू में बेल है उसे दबा दें। देखिए किस तरह का लुक है। देखिए दोस्तों, बहुत ही प्यारा लुक दे रहा है। ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी में है।